दोस्तों नमस्कार, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो है आईबॉल का जो है ये होम थिएटर है। और इसमें जो है इसको जब चलाते हैं तो इसमें एक प्रॉब्लम आती है, ये सब वूफर जो है सही चलता नहीं है। तो दोस्तों अभी मैं इसको चलाकर आप लोग को दिखाता हूँ और इसकी आवाज़ आप लोग को सुनाता हूँ, इसकी आवाज़ जो है कैसे आती है, और उसके बाद फिर इसको रिपेयर करके आप लोग को दिखाऊँगा। और ये दोस्तों इसको बैक साइड का दिखाते हैं थोड़ा सा। आप लोग देख सकते हैं ये बैक साइड का है, जो बहुत आईबॉल का जो है ओरिजिनल जो है ये। और ऊपर देखिए दोस्तों यहाँ पे USB MMC ये लगता है। और ये जो है अभी मैं आप लोग को इसको चलाकर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों इसकी अब स्पीकर की आवाज़ कैसी आ रही है। और ये जो है स्पीकर जो है पूरा फटे की आवाज़ आ रही है। और यहाँ से आवाज़ हम तेज़ कर रहे हैं, देखिए पूरा ये आवाज़ ख़राब आ रही है। और इसको हम यूज करते हैं और इसकी आवाज़ प्रॉपर ख़राब है। तो दोस्तों इस जो है बूफर को हम खोल के देखते हैं। फिर ये देखिए दोस्तों इसका बूफर पूरा का पूरा एकदम जो है डैमेज हो गया है, जो आप लोग देख सकते हैं। और ये चलेगा नहीं। तो दोस्तों अभी इसको हम खोलते हैं, उसके बाद फिर इसमें दूसरा लगा। देखिए दोस्तों इसमें ये स्पीकर जो है ख़राब निकला है और इसके बदले में मैंने इसको लगाया है। और ये भी 4 ओम का है और ये भी 4 ओम का है। और इसमें लिखा है 4 ओम 30 वाट का दोस्तों। और इसको अब हटाते हैं, अब इसको यहाँ पे इसको लगाते हैं और इसका पेच लगा के आप लोग को दिखाते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों इसको मैंने कस दिया है और अब जो है इसको हम चलाकर आप लोग को दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों इसको हम प्ले करते हैं। 1 मिनट दोस्तों, इसको पहले हम USB सही से लगाते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं सही हो गया है और ज़्यादा हिंदी गाना नहीं चला सकते। और इसमें सब वूफर ख़राब था, इसको मैंने चेंज कर दिया और अब एकदम ओके हो गया। तो दोस्तों इससे आप लोग को जो है वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।